एक बार खांसी तो इंसान भी दिन में एक बार कर लेता है खांसी, उसमें तो कोई नहीं। समटाइम ड्राई एयर है उसकी वजह से हो जाता है, कोई डस्ट से अगर उसको इरिटेशन है या उससे भी हो सकता है। अगर हम माइनर, अगर इसको हम सीरियस तरीके से सीरियस नोट पे बात करें तो ये अर्ली जो साइन है वो अस्थमा का हो सकता है। हार्ट पेशेंट के अंदर भी अर्ली साइन हो सकता है अगर हम इसको मेडिकल टर्म में लेके जाएं। बट अगर आपकी कैट ओवरऑल हेल्दी है, एक्टिव है, कभी कभार कफ कर देती है तो इट्स फाइन। बट अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज्यादा परसिस्टेंट मसला है और मतलब एक रेगुलर करती जा रही है या अब नॉर्मल है, एक नॉर्मल चीज है, वो पेट ओनर को पता होता है कि ये नॉर्मल है, कोई इशू नहीं है, बट एक चीज रूटीन से हटके है और बहुत ज्यादा एक रेगुलरली हो रही है, तो फिर उसमें मसला हो सकता है। उसमें एलर्जीज, अस्थमा, हार्ट पेशेंट के अंदर भी ये सारे साइंस आ रहे होते हैं, तो बेहतर फिर अगेन उस चीज की आ जाती है कि आपने उसको रूल आउट करना है कि क्या मसला है। बट अगर थोड़ा बहुत कभी कभार है, जैसे जो इन्वायरमेंट है उसमें ह्यूमिडिटी कम है, ड्राई एयर है, गले में वैसे खराश हो जाती है, या इन्वायरमेंट में आपने डस्टिंग वगैरह की है, डस्ट बहुत ज्यादा, तो कैट्स करती हैं, हेयर बॉल्स की वजह से भी करती हैं।